Embracing the spirit of sportsmanship, Guwahati Assam is all set to host the fourth edition of Khelo India University Games 2023. A spectacle that brings together 205 universities and around 4,000 athletes competing in 20 different sporting events. The clink of weights and the determination is in the air is palpable as Rajiv Gandhi University takes center stage to host the weightlifting competition. It has been reported that 243 students from 42 universities will be competing for the 60 medals in weightlifting. The Chandigarh University took the highest score last year in the Khelo India University Games 2022. So it will be interesting to sit and watch which team will bag the highest this time. So stay tuned with us to get all the information and the exclusive interviews. It is a dangerous pleasure to host weightlifting event of 4th Khelo India University Games at Arunachal Pradesh. Khelo India has been promoted in nurturing youth sporting talent, fostering solidarity and healthy communication among the university athletes. Ladies and gentlemen, kindly give a big round of applause as we officially flag off this event, the weightlifting event in today's world. Thank you so much, sir, for being present with us here today and being consented. Thank you so much, sir. Secretary of Union Weightlifting Federation. This great state is not only great because of the flora and fauna we have, but it is great because of the diversity we have. Lot of ethnic groups are here, but all of them have one common lifeline. That lifeline is the love and affection for the state, for the country. There's a need for every athlete to feel and perceive the warmth of the state. Today we are not going to waste much time. This is a university and this particular program is for the university AIU. I also wish to extend my greetings to AIU through this platform, because they have also agreed to give this event to Rajiv Gandhi University through, of course, the officers of this weightlifting association. Maybe it was the choice of the Mr. Yadav. Last time when he came, he was satisfied. I don't know if he was very happy or he was only satisfied. But at that time, he made up his mind to have some other event also. So I wish to thank him personally for bringing the event here. And through this event, we are going to also earn the name and fame for the university. नरो हम अगम्बे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के चौथे संस्करण यानी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी दर्शन होते हुए चटकली चिप पतंग यानी हमारी अपनी प्यारी तितली अष्टलक्ष्मी के रंग बिरंगे वर्णों की तरह देश भर के नंबर 3 अपेक्षा दत्ता रे धोने और शिवजी यूनिवर्सिटी नंबर 4 अनु फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिकट नंबर 5 रानी नायक नंबर 6 दिया किशोर व्यवहारे फ्रॉम सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी एंड नंबर 7 प्रियंका सेंटर कवर इन कॉल सचा
रेफरियों का दल जो इस प्रतियोगिता का मार्गदर्शन करेगा. And on the left, Aditya Dwivedi from Madhya Pradesh. And on the right will be Anna Lorenza of Telangana. Reserve referee Ranu Mohanty of Odisha. Chief Marshal 1 Yogendra of Uttar Pradesh. Chief Marshal 2 Prashant Bendre of Maharashtra. Timekeeper Shubham Jain of Madhya Pradesh. And technical controllers Arvind Singh Kushwaha from Madhya Pradesh and A. Subramanian of Tamil Nadu. And the doctor is Rishi Young of Arunachal Pradesh. त्रिभाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से और ये अनु कालीकट विश्वविद्यालय केरला से पहली प्रतिभागी 45 किलो महिला वर्ग में और ये इनका स्नैक्स 53 किलो का लक्ष्य साधते हुए ये इनका पहला अटेम्प्ट फेल रहा नो लिफ्ट में रहा. ये इनका दूसरा अटेम्प्ट स्नैच का और अपने दूसरे अटेम्प्ट में ये कामयाब होते हुए सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी 55 किलो का अटेम्प्ट लेते हुए 45 किलो महिला वर्ग की दूसरी खिलाड़ी और ये इन्होंने अपना स्नैच उठाया और ये पहला अटेम्प्ट में इन्होंने क्लियर किया. और ये सातवें नंबर की खिलाड़ी प्रियंका हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला से 55 किलो का वज़न अटेम्प्ट करते हुए और ये उन्होंने उठाया पहला स्नैक्स अपना और ये क्लियर करते हुए अपने पहले ही अटेम्प्ट में. इनका आखिरी अटेम्प्ट स्नैक्स में 56 किलो का अटेम्प्ट इनका और ये अनु कालीकट विश्वविद्यालय से 56 किलो का वजन उठाते हुए उन्होंने और क्लियर किया अपना तीनों अटेम्प्ट. और ये दिया किशोर व्यवहारे अपना दूसरा अटेम्प्ट करते हुए सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी के से अपने तीसरे और आखिरी अटेम्प्ट की ओर जाते हुए 58 किलोग्राम में और ये इन्होंने नो लिफ्ट 59 किलो का अपना पहला अटेम्प्ट स्नैच का करने के लिए मंच पर आते हुए. और ये 59 किलो का वज़न उठाते हुए और ये इन्होंने अपना पहला अटेम्प्ट स्नैच का कंप्लीट किया. अपना दूसरा अटेम्प्ट जिसमें उन्होंने 59 किलो वज़न का अटेम्प्ट रखा है स्नैच का और ये वज़न को हाथ लगाते हुए और इनका दूसरा अटेम्प्ट यहीं पे समाप्त होते हुए अपना तीसरा और आखिरी अटेम्प्ट स्नैच का लेते हुए जिसमें वो 59 किलो का वज़न उठाएंगी. इसके पश्चात होंगी काजल महादेव सरगार शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से और ये प्रियंका अपना आखिरी अटेम्प्ट उठाते हुए और इसी के साथ इनके स्नैच के सारे अटेम्प्ट खत्म होते हुए और उसके बाद काजोल महादेव सरगार शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से जो अपने पहले अटेम्प्ट स्नैच के पहले अटेम्प्ट में 60 किलो वजन उठाएंगी. काजोल महादेव सरगार के बाद रानी नायक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से और ये काजोल महादेव सरगार मंच पर आते हुए शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से अपने स्नैच के पहले अटेम्प्ट में ये 60 किलो का वजन उठाएंगी.
थमी हुई सांसों के साथ दर्शकगण और ये काफ़ी जोशो हल्ला उल्लास के साथ काजोल महादेव सरकार 60 किलो का अपना पहला अटेम्प्ट लेने को अग्रसित होते हुए और ये इन्होंने वेट को उठाया और ये लिफ्ट करते हुए और अपने पहले ही अटेम्प्ट में इन्होंने नो लिफ्ट प्राप्त किया। अपने अगली खिलाड़ी रानी नायक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से और ये काफ़ी जोश और हल्ला उल्लास के साथ 60 किलो का पहला अटेम्प्ट करते हुए और ये इन्होंने वज़न उठाया और ये यहाँ पे ज्यूरी का इशारा और ये काजोल महादेव सरकार अपने दूसरे अटेम्प्ट को साधते हुए 60 किलो का और ये उन्होंने वज़न को छुआ और उठाया और ये दुखद प्रयास इस बार भी नो लिफ्ट। ये रानी नायक 5वें नंबर की खिलाड़ी अपना दूसरा अटेम्प्ट लेते हुए 60 किलो का, इनका पहला अटेम्प्ट फेल रहा था नो लिफ्ट में और ये काफ़ी ज़ोर शोर के साथ इन्होंने 60 किलो का वज़न उठाया और ये इस बार सफलता इनके हाथ। 60 किलो वज़न का अपना लक्ष्य साधने को अग्रसित होते हुए इनके पहले दो अटेम्प्ट फेल रहे और ये इन्होंने वेट को हाथ लगाया 60 किलो का वज़न और ये इनका तीसरा अटेम्प्ट और ये उसे करते हुए और ये इस बार फिर नो लिफ्ट। इसी के साथ अपने तीनों अटेम्प्ट कंप्लीट करते हुए स्नेट्स के काजोल महादेव सरकार शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से अपना 61 किलो का दूसरा अटेम्प्ट लेते हुए और ये दर्शकों में जोश और इसी के साथ उन्होंने वेट को हाथ लगाया और ये वेट को उठाते हुए राजीव गांधी यूनिवर्सिटी इंडोर कन्वेंशन हॉल से रुनो हिल्स और ये तीसरे नंबर की खिलाड़ी अपेक्षा दत्तात्रेय धोने अपने फाइनल अटेम्प्ट में 61 किलो का वज़न उठाते हुए और ये दर्शकों में जोश काफ़ी हर्षोल्लास के साथ और ये इन्होंने वज़न उठाया और ये फिर से वो नाकामयाब रही नो लिफ्ट। हर्षदा शरद गरुड़ फ्रॉम सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी अटेम्प्ट गोइंग फॉर हर फर्स्ट अटेम्प्ट ऑफ 62 किलो वेट इन द कैटेगरी ऑफ वीमेन 45 kg स्नैक्स हर फर्स्ट अटेम्प्ट ऑफ स्नैक्स विद 62 kg एंड इन दिस शी गेन्स ए going for her second attempt of 63 kilo weight in the snatch of women's 45 kg category. With a loud cry, she lifts up the weight and unfortunately, this is a no weight. Sorry. This one, it was Rani Nayak. Next will be Rani Nayak of against Harshada Sharad Garud for 65 kilogram in her second attempt from Savitribai Phule Pune University in the category of women 45 kg first round of snatches and here she goes lifting up the weight of 65 kg and he clears it all. सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी की छात्रा हर्षदा शरद गरुड़ अपने आखिरी अटेम्प्ट में आगे बढ़ते हुए 67 किलो का महिलाओं के 45 किलो वर्ग के इस खेल में क्या वो कामयाब होंगी और ये उन्होंने वेट को हाथ लगाया और ये अपने तीनों के तीनों अटेम्प्ट में कामयाब होते हुए हर्षदा शरद गरुड़
एकमात्र महिला खिलाड़ी इस वर्ग की स्नैक्स में जिन्होंने अपने सभी अटेम्प्ट्स क्लियर किए। और ये बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म दिया है गवर्नमेंट ने उन बच्चों के लिए जिनको नेशनल चैम्पियनशिप में चांस नहीं मिलता। नेशनल चैम्पियनशिप में हमारा एक क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड है और थोड़ा स्टैंडर्ड इससे हाई है, तो ये अच्छी बात है कि ये इस प्लेटफॉर्म पर उन बच्चों को चांस मिलता है जो बच्चे नेशनल में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते, और उन्हें बिल्कुल थोड़ा सा उनका हौसला बढ़ेगा। इस चैम्पियनशिप मेडल लाएंगे तो आगे करेंगे, फिर नेशनल में भी आएंगे, तो अच्छा है, बहुत अच्छा, और वेट लिफ्टिंग के लिए बहुत अच्छा है और इससे बहुत ही गेम इम्प्रूव करेगा। So sir, how do you think the Khelo India University Games and including weightlifting as a sport event will have a impact on the weightlifting as a whole for national sports, and how it will give pave the way for more Olympians for the weightlifting? No, actually the university level lifters, my intention, I only a request for the university, for Kansal State University. Actually for the college at any college physical director will be looking after all the games. He is not master of, he may be master of one game. So one, my request is only thing to promote the sports for individually. Those who are talented in the, which sports they are talented, which sports are getting the medals. So they have to guide the sports persons. This is the way you have to go. You have to go and approach the availability of the sources in the weightlifting practice and coaches available, then things have to do our physical director of the entire university. So it will help our people to continue the lifting. It will help to give for good performance for them. Welcome back. वेलकम बैक। ये महिलाओं का 45 किलो वर्ग का पहला मैच और ये प्रियंका अपना पहला अटेम्प्ट लेते हुए 65 किलो का एक गुड लिफ्ट के साथ। हमारे दर्शकों को जिन्हें वेट लिफ्टिंग के बारे में इतना ज्ञान नहीं है, मैं बता दूं क्लीन एंड जर्क जो दूसरा राउंड होता है, और ये 7 नंबर की खिलाड़ी प्रियंका हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला से, सॉरी दिव्या किशोर व्यवहारे सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से अपना दूसरा पहला अटेम्प्ट क्लियर स्नेट्स का नो लिफ्ट प्राप्त करते हुए सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से अपना दूसरा अटेम्प्ट अपना दूसरा प्रयास क्लीन एंड जर्क में 68 किलो का प्रयास, और ये इन्होंने वजन उठा दिया। और इसमें वो सफलता प्राप्त करते हुए महिलाओं के 45 किलो वर्ग के वेट लिफ्टिंग के गेम खेल का राजीव गांधी यूनिवर्सिटी इंडोर कन्वेंशन हॉल से, और ये प्रियंका हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला से अपने 70 किलो का प्रयास करते हुए, और ये नो लिफ्ट के साथ छठी नंबर की खिलाड़ी दिया किशोर व्यवहारे सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से अपना आखिरी प्रयास 70 किलो के वजन का, और ये नो लिफ्ट कालीकट विश्वविद्यालय की अनु 71 किलो का वजन प्रयास करते हुए अपने पहले अटेम्प्ट में क्लीन एंड जर्क का, और ये सफलता प्राप्त करते हुए प्रियंका
अपना आखिरी अटेम्प्ट करते हुए 71 किलो वजन का क्लीन एंड जर्क के इस राउंड का। बहत्तर किलो का चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से क्लीन एंड जर्क के इस राउंड का। किलो का वजन उठाने में कामयाब रही रानी नायक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से। हर्षद गरुड़ गिविंग हर फर्स्ट अटेम्प्ट एट 71 किलो फॉर क्लीन एंड जर्क, 73 किलो फॉर क्लीन एंड जर्क। एंड इट्स अ साइन ऑफ गुड लिफ्ट। She could clear her 73 kilo and her next target will be 74 kilo. Calcutta University की अनु अपना दूसरा प्रयास करते हुए 76 किलो का वजन उठाने का। अपने दूसरे प्रयास में सफलता प्राप्त करते हुए रानी नायक अगली प्रतिभागी हर्षदा शरद गरुड़ अब तक की अंक तालिका में प्रथम स्थान बनाते हुए हर्षदा शरद गरुड़ पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर रानी नायक और अभी हर्षदा शरद गरुड़ अपना दूसरा प्रयास करते हुए 76 किलो का वजन उठाते हुए क्लीन एंड जर्क के इस राउंड में। और ये इन्होंने सफलता प्राप्त करी। अपेक्षा दत्तरे दोने फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ शोलापुर महाराष्ट्र अटेम्प्टिंग हर फर्स्ट क्लीन एंड जर्क फॉर 77 किलोग्राम्स। It was a good lift and she could clear her first round. She is the only one who could clear all of her attempts in the first round, that is snatch. Snatch mein apne teeno prayason mein safal rehne ke baad clean and jerk, and now in clean and jerk let's see if she could make it all. She could not and it's a no lift signal. स्नैच में अपने तीनों प्रयास के सफल होने के बाद देखना रहेगा कि क्या वह अपना ये आखिरी प्रयास भी सफलतापूर्वक पूरा कर सकेंगी। 80 किलो का वजन उठाते हुए ये एक नो लिफ्ट देखना होगा कि वो अपने दूसरे प्रयास में 81 किलो का वजन उठा पाएंगी कि नहीं।
क्लीन एंड जर्क के दूसरे प्रयास में सफलता प्राप्त करते हुए अपेक्षा जताते धोने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से रानी नायक अपने आखिरी प्रयास के में 81 किलो वजन उठाते हुए और ये नो लिफ्ट का इशारा अभी अगली खिलाड़ी अपेक्षा दत्तात्रेय धोने 82 किलो का वजन उठाने का प्रयास करते हुए अगेन आई वुड से कि आई वुड होप फ्रॉम विद इन माय हार्ट दैट शी डज बिकॉज़ ऑफ ऑल द प्रैक्टिस एंड ऑल द स्ट्रेंथ दैट शी हैज बीन पुटिंग ऑन सो ये अपेक्षा दत्तात्रेय धोने शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से 85 किलो का वजन उठाते हुए और ये फिर से नो लिफ्ट और इस राउंड के अंत में अंक तालिका कुछ इस प्रकार है पहले स्थान पर हर्षदा शरद गरुड़ दूसरे स्थान पर अपेक्षा दत्तात्रेय धोने पहला स्थान सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी की हर्षदा शरद गरुण 143 केजी के साथ दूसरे स्थान पर शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र की अपेक्षा दत्तात्रेय धोने 140 किलोग्राम के साथ और तीसरे स्थान पर हैं रानी नायक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से 139 केजी के साथ और ये पुरस्कार को प्रस्तुत कर लेते आते हुए पुरस्कार को प्रस्तुत करते हुए कांस्य पदक पुरस्कार विजेता रानी नायक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से इनको सम्मानित करने के लिए अरुणाचल प्रदेश वेटलिफ्टिंग एसोसिएशन के प्रेसिडेंट अब्राहम तेची जी एंड टू प्रेजेंट द सोवेनियर अवार्ड रिक्वेस्ट सो दीपक रोबिन सेक्रेटरी अरुणाचल प्रदेश एसोसिएशन डायनिंग द सोवेनियर इनको सोवेनियर प्रस्तुत करते हुए सेक्रेटरी अरुणाचल प्रदेश Taekwondo Association. Thank you so much, sir. Ladies and gentlemen, silver medal winner of 45 kg women's getting the honored silver medal. Coming in second is Apeksha Dattatreya Dhone from Shivaji University, Maharashtra. She had a total of 140 kilograms, and it's an honor that she is getting her silver medal from. It must be a great achievement for all of the winners, and the feelings cannot be expressed enough. पैंतालीस किलो महिला वर्ग में स्वर्ण पदक प्राप्त करते हुए सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी की हर्षदा शरद गरुड़ 143 केजी का वजन उठाते हुए इनको मोमेंटो प्रदान करते हुए श्रीमान लिखा रोबिन जी अरुणाचल प्रदेश टाइकोंडो एसोसिएशन के सेक्रेटरी और इसी के साथ महिलाओं का 45 किलो वर्ग का वेट लिफ्टिंग का मैच यहीं समाप्त होते हुए
आपको बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, आप तीसरे नंबर पर आ सके हैं, तो मिस रानी नायक जी आपको शुभकामनाएं हमारे तरफ से। और आप क्या हमारे दर्शकों को बता सकते हैं, दूरदर्शन के दर्शकों को, कि आपको जीत कर कैसा महसूस हो रहा है? ये मेरा फर्स्ट खेलो इंडिया है जिसमें मेरा ब्रॉन्ज मेडल लगा है। मैंने गोल्ड के लिए फाइट करने की कोशिश की लेकिन मैं नहीं कर पाई, लेकिन मैं मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरा फर्स्ट खेलो इंडिया है और ब्रॉन्ज मेडल लगा है। आपका आपके लिए ये जीत कितना महत्व लगता है? ये मेरा जीत बहुत खुशी हो रही है। कोई महत्व रखता है ये जीत? हाँ, मैं एक छोटे से गांव से हूँ, मेरे पापा भी बहुत खुश है इस मेडल को लेके, मेरे कोच भी बहुत खुश है, मध्य प्रदेश के लिए गर्व की बात है। चलिए हम लोग बात करते हैं हमारी सिल्वर मेडल विनर से, अपेक्षा दत्तात्रेय धोने। आपको कंग्रेचुलेशंस। ये है शिवाजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र से, क्या आप बता सकते हैं कि आपको सिल्वर मेडल ला के कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। थोड़ी टोटल से 2 किलो से गोल्ड मेडल मिल नहीं पाया मुझे, लेकिन मेरा बेस्ट देने की कोशिश की मैंने, और यहाँ का ऑर्गेनाइजेशन ही अच्छा लगा। तो आप क्या, आपके लिए ये खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में जीतने का क्या आपका मीनिंग रखता है, क्या महत्व है? ये सबसे बड़ी कंपटीशन है, इसमें मेडल लगना तो अच्छी बात है इसलिए। और मैं महाराष्ट्र से शिवाजी यूनिवर्सिटी से आती हूँ, तो और फर्स्ट यूनिवर्सिटी मेडल है मेरा, इसलिए अच्छा लग रहा है। कंग्रेचुलेशंस। आपने ऑब्वियसली बहुत मेहनत की होगी गोल्ड मेडल लाने में, तो क्या क्या आपकी मेहनत रही है आपकी कंपटीशन के, किस तरह का ट्रेनिंग आपने किया था? मैं अभी औरंगाबाद स्टेशन में ट्रेनिंग करती हूँ, इधर जो कोचेस बोलेंगे वही ट्रेनिंग किया है। अच्छा, तो आपके कोच बहुत खुश होंगे, है ना? तो ये आपका जो विन है क्या मीनिंग रखता है आपका करियर में, आगे स्पोर्ट्स के करियर में? बहुत ज़्यादा रखता है मैम। ठीक है, आपको जीत की खुशी, आपको हार्दिक शुभकामनाएं। थैंक यू फॉर टॉकिंग विद अस। Noted. Same weight, 60 kg for senior number 5, Sandhya Rani representing Bahrampur University, trying her first attempt. आदिकावी यूनिवर्सिटी तेलंगाना से चंद्रिका बायरेड्डी।
63 किलो का अपना पहला प्रयास करते हुए। और इसमें सफलता प्राप्त करते हुए पार्टिसिपेंट नंबर 1 अर्चना रिप्रेजेंटिंग पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला has come to give her third and last attempt in snatch for 63 kilograms and she had one fail and one passed and that's a good lift she succeeded in her third and last attempt of snatch of 63 kilograms for the seri number 3 panchve number ki pratibhagi sandhya rani odisha ke behrampur vishwavidyalay ki संध्या रानी बहरामपुर यूनिवर्सिटी ओडिशा से अपने दूसरे प्रयास के लिए 64 किलो का वजन उठाते हुए और ये अपने दूसरे प्रयास में असफलता प्राप्त करते हुए नो चेंज ऑफ द बार फॉर द सेम लिफ्टर सक्सेस होने से कौन से पोजीशन में आएगा फोर्थ में रहेगा सर उसका एक खराब हो चुका है संध्या रानी बहरामपुर यूनिवर्सिटी ओडिशा की अपने आखिरी प्रयास के लिए 64 केजी वजन उठाने के लिए इसी के साथ अंक तालिका में परिवर्तन संध्या रानी पहले पायदान पर पहुंचते हुए दूसरे पायदान पर चंद्रिका बायरेटी आदि कवि नन्हैया विश्वविद्यालय तेलंगाना से तीसरे स्थान पर अर्चना पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला से और चौथे स्थान पर वानीपुरी पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ से अभी बारी है प्रतिभागी नंबर 4 चंद्रिका बैरेड्डी आदि कवि नन्हैया यूनिवर्सिटी के चंद्रिका बैरेड्डी अपने दूसरे प्रयास के लिए जिसमें वो 65 किलो वजन उठाएंगी उनके बाद होंगी सौम्या सुनील दलवी और ये असफलता प्राप्त करते हुए नो लिफ्ट का इशारा फॉर द सेम लिफ्टर सीरियल नंबर 4 क्या करना है चंद्रिका बाई रेड्डी अटेम्प्टिंग हर थर्ड अटेम्प्ट फॉर 65 किलोग्राम एंड शी इज फ्रॉम दैट वाज अ नो लिफ्ट अनफॉर्चूनेटली सोम्या फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई ट्राइंग हर फर्स्ट अटेम्प्ट अपना पहला प्रयास करते हुए सोम्या सुनील दलवी 60 किलो का वजन स्नैच में उठाएंगी 70 किलो का वजन उठाएंगी और ये गुड लिफ्ट का इशारा एंड विद अ टारगेट ऑफ 71 किलोग्राम्स That was a no lift. No change of the purple for the same lifter, serial number 2. Arati Raghavendra Tadgunti, Shivaji University, Maharashtra se apna dusra attempt lene ke liye 71 kilo ka wazan uthayengi apne dusre attempt mein ye
स्नेच का। सफलता प्राप्त करते हुए गुड लिफ्ट का इशारा अपने दूसरे अटेम्प्ट के लिए आते हुए सोम्या सुनील दलवी, जो 73 किलो वजन उठाएंगी अपने दूसरे प्रयास में स्नैच का। और ये गुड लिफ्ट का इशारा, सॉरी नो लिफ्ट का इशारा, आफ्टर विच सोम्या सुनील दलवी विल अटेम्प्ट हर थर्ड स्नैच अगेन। This is Aarti Raghavendra Tadguni, 73 kilogram. No lift. That's a no lift. Unfortunately, she could not. Serial number 6, Soumya Sunil. इस राउंड की आखिरी प्रतिभागी, आखिरी प्रयास सोम्या सुनील दलवी का यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से, जो कुछ प्रयास करेंगी 73 किलो वजन उठाने का। और इसी के साथ रैंक है पहले स्थान पर Aarti Raghavendra Tadguni। दूसरे स्थान पर Aarti Raghavendra Tadguni। तीसरे स्थान पर संध्या रानी। चौथे स्थान पर चंद्रिका बायरेड्डी। पांचवें स्थान पर अर्चना। और छठे स्थान पर वानीपुरी। पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला से अर्चना अपने प्रथम प्रयास के लिए 70 किलो का वजन उठाएंगी क्लीन एंड जर्क के इस राउंड में। और ये एक नो लिफ्ट। अभी हमारे पास है पहली प्रतिभागी, प्रतिभागी नंबर एक अर्चना, पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला से, जो अपने पहले अटेम्प्ट के असफल होने के बाद दोबारा कोशिश करेंगी 70 किलो वजन उठाने का क्लीन एंड जर्क के इस राउंड में। और अपना दूसरा प्रयास में सफल होते हुए गुड लिफ्ट का इशारा। दिस इज संध्या रानी फ्रॉम बहरामपुर यूनिवर्सिटी ओडिशा एंड शी इज अटेम्प्टिंग हर फर्स्ट क्लीन एंड जर्क फॉर 78 किलोग्राम्स। ऑडियंस से बहुत सारा चीयर्स, great support from the audience. चार नंबर की प्रतिभागी आदि कवि ननैया यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश से चंद्रिका बायरेड्डी। और अपने प्रथम प्रयास में उन्होंने 80 किलो वजन उठाया। ये गुड लिफ्ट का इशारा।
लिए वानीपुरी अपना दूसरे अटेम्प्ट में सफल होते हुए गुड लिफ्ट का इशारा। संध्या रानी बहरामपुर यूनिवर्सिटी ओडिशा से, जो अपना दूसरा अटेम्प्ट लेंगी 81 किलो का। और ये अपने दूसरे प्रयास में असफल होते हुए संध्या रानी। यहाँ दर्शकों में उत्साह। अपने तीसरे और आखिरी प्रयास में भी असफल रही संध्या रानी। धन्यवाद सना। मंच पे हैं अभी 4 नंबर की प्रतिभागी चंद्रिका बायरेड्डी आदि कवि नन्नैया विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश से, जो अपने दूसरे प्रयास में 82 किलो वजन उठाने की कोशिश करेंगी। क्लीन एंड जर्क का इस प्रयास में वो 82 किलो वजन उठाते होने की कोशिश कर रही थी। और ये नो लिफ्ट का इशारा। और बयासी किलो का वजन उठाती चंद्रिका बैरटी। और ये फिर से एक और नॉलेज। अभी खिलाड़ी नंबर 6 सौम्या सुनील दलवी, जो अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में, अपने प्रथम प्रयास में 86 किलो का वजन उठाएंगी। यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से सौम्या सुनील दलवी अपना प्रथम प्रयास करते हुए। और ये गुड लिफ्ट, सेम लिफ्ट। और इसी के साथ अंक तालिका कुछ इस प्रकार है। प्रथम स्थान पर हैं सौम्या सुनील दलवी, दूसरे स्थान पर वानीपुरी, तीसरे स्थान पर चंद्रिका बायरेड्डी, चौथे स्थान पर संध्या रानी और अर्चना 5वें स्थान पर। अभी वानीपुरी अपना आखिरी प्रयास करते हुए 86 किलो का। और ये नो लिफ्ट का इशारा अपने प्रयास में असफल होते हुए। छठी नंबर की प्रतिभागी सौम्या सुनील दलवी मुंबई यूनिवर्सिटी से, जो अपने दूसरे अटेम्प्ट में 90 किलो का वजन उठाने की कोशिश कर रही थी। और ये नो लिफ्ट का इशारा। सौम्या सुनील दलवी अपने तीसरे और आखिरी प्रयास में 90 किलो वजन उठाने की कोशिश करते हुए मुंबई यूनिवर्सिटी की प्रतिभागी सौम्या सुनील दलवी। और इसी के साथ सौम्या सुनील दलवी ने अपने तीनों प्रयास पूरे किए। She may be the winner because she's got the highest weights. That was a fail. 91 kilograms. Raghavendra Tadguni from Shivaji University, for she will be giving her second attempt at clean and jerk for 91 kilogram. Shivaji University Maharashtra se Arati Raghavendra Tadgunti apne dusre prayas mein
91 किलो वजन उठाने की चेष्टा करते हुए इनका पिछला प्रयास विफल रहा और ये फिर से एक और नो लिफ्ट। तो आरती राघवेंद्र तगुंटी 91 किलो वजन का अपना आखिरी प्रयास करते हुए, जी सना कुछ आप कहना चाहेंगी? जी बिल्कुल, जैसा कि हम देख सकते हैं अगर आरती ने ये लिफ्ट पास कर दी तो वो गोल्ड मेडल की बिल्कुल दावेदार हो सकती हैं, बट इनके ये लिफ्ट के ऊपर डिपेंड करता है क्या होना है क्या नहीं। तो इनके तीसरे और इस आखिरी लिफ्ट पे इनके पूरे पायदान की जिम्मेदारी है और ये इसी के साथ अंक तालिका कुछ इस प्रकार है। सौम्या सुनील दलवी प्रथम स्थान को प्राप्त करते हुए, दूसरे स्थान पर आरती राघवेंद्र तदगुंती, तीसरे स्थान पर वाणीपुरी मिस सौम्या सुनील दलवी विनिंग हर गोल्ड, मिस आरती राघवेंद्र तदगुनी विनिंग हर सिल्वर एंड मिस वाणीपुरी विनिंग हर ब्रॉन्ज। The bronze medal winner, Miss Vani Puri, representing Punjab University, Chandigarh, has lifted a total of 144 kilograms and is being medaled by Indian Weightlifting Federation President, Mr. Sahadev Yadav. Arati Raghavendra Tadguni from Shivaji University, Maharashtra, winning her silver medal for 162 kilograms. Thank you so much, sir. And ladies and gentlemen, please give a big round of applause for the winner of the 90 women's. We have Miss Sonia Sunil. And now with small but huge difference of 1 kilo at 163 kilograms, Sowmya Sunil Bandalvi from University of Mumbai receiving her gold medal. कुछ बोलिए मिस सना, क्या आप भी खुद को मेडल प्राप्त करते हुए देख सकते हैं 21 तारीख को? जी बिल्कुल, मैंने जो पूरे साल मेहनत करी है उसका मेरा सबसे अच्छा रिजल्ट यही होगा कि मैं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम से मेडल के दावेदार होके जाएं, क्योंकि हम दावेदार हैं भी, बट ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं कितना वेट उठा सकता हूँ, लेकिन मैं मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि मैं यहाँ से मेडल लेके जाऊँगा। अभी आप क्या आप प्रैक्टिस आपका चल रहा है इस दौरान? जी बिल्कुल, मैं यहाँ आने से पहले ट्रेनिंग करके आया हूँ और आज भी मैंने ट्रेनिंग किया है यहाँ पर, जहाँ पर ट्रेनिंग हॉल है वहाँ पर मैंने इस मैच और क्लीन जर्क का ट्रेनिंग में किया हूँ। Winner of 49 kilogram women category, Miss Sowmya Sunil Dadalvi, the gold medalist, Miss Vaanipuri, and congratulations again. तो आपको obviously बहुत खुशी हो रही होगी, तो आपने किस तरह से preparation किया कि आज आप खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में मेडल ला पाए? मैंने दिन रात इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करी, सुबह शाम प्रैक्टिस करी और उससे मेडल। ऐसा अब जब आपका प्रिपरेशन चल रहा था ऐसा भी बहुत कुछ खाने में रोक कुछ होगा जो आप खा नहीं पाए, मन था इच्छा था लेकिन नहीं खा पाए, तो ऐसा कुछ है जो आप अभी मेडल जीतने के बाद आप ज़रूर खाना चाहोगे? सबसे पहले मैं गुलाब जामुन खाना चाहूँगी, उसके मेरा मीठा स्वीट्स और फैटी चीज़ें सारी जितनी भी थी वो सारी बंद हो गई थी बॉडी वेट के कारण, लेकिन अब जम के खाऊँगी स्वीट्स। कांग्रेचुलेशंस। So we have our silver medalist Miss Aarti Raghavendra here. Congratulations, ma'am. तो मैम आपने जब आपके कंपटीशन के दौरान क्लीन एंड जर्क में आपका दो फेल अटेम्प्ट गए थे, तो उस समय आपका जो प्रेशर था वो आप प्रेशर तो बहुत फील किया होगा, आपने कैसे मेंटेन किया उसे? जी ये तो पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले बहुत बार हुआ है ऐसे, लेकिन मुझे मेडल लेना था ना, तो मैंने अपनी मेंटेलिटी ऐसी बना ली थी कि लास्ट लिफ्ट करना ही है।
तो मैंने मेंटेलिटी कर ली और लास्ट लिफ्ट मार दी। तो आपको लगता है अगर आपने लाइक जो 91 के जगह थोड़ा कम किया होता आपका वेट का अटेम्प्ट तो आप इसे गोल्ड मेडल भी जीत सकते थे? ऐसा नहीं, जैसा वहाँ पर मतलब हमारे कोच जैसे कहेंगे वैसे हम करेंगे ना। अगर मैं नीचे आती, अगर आगे का लिफ्ट नहीं होते तो सिल्वर की जगह ब्रॉन्ज लग जाता था, ऐसे हो जाता। तो आपको कैसा लग रहा है, आप बहुत खुश होंगे? हाँ खुश हूँ, बट गोल्ड की अपेक्षा थी, लेकिन सिल्वर है, कोई बात नहीं, अगले साल फिर करेंगे। Congratulations on winning the gold medal. So you must be very happy and proud right now. So who would you like to like apna gold medal ka kisko aap shrey dena chahenge? Main Sai ko, Sai ke coaches, jo bhi family members, friends jinhone bhi mujhe aaj tak motivate kiya aur support kara, unke liye thank you. आपने जो जो नहीं आपने गोल्ड मेडल ले लिया तो आपने आपके जो बाकी कंटेंडर्स थे आप उनको बीट कर दिया, तो उनकी उनको आप क्या कहना चाहेंगे? लक के ऊपर है, कभी किसी का बॉडी चलता है कभी नहीं चलता, अपना लक होता है, जिस दिन हमारी बॉडी चलती है हम मेडल लेते हैं। आज मतलब बहुत कॉम्पिटिशन से मैं सिल्वर लेकर आई हूँ, इस बार बहुत कॉम्पिटिशन के बाद गोल्ड मिला है तो बहुत खुश हूँ और दूसरों को भी मोटिवेट करना चाहती हूँ।